हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। तो आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर आकिब ऑफिशियल। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। इस टाइम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डॉग के 3 बच्चे हैं जिनकी मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो 2 तकरीबन एक कलर के हैं, थोड़ा सा फ़र्क है, और एक ब्लैक और वाइट है नीचे से। आप लोगों को अगर चाहिए तो ले जाएं आके यहाँ से, सही है। तो ये वाला पप्पी है जो बहुत ही मुझे डरा हुआ लग रहा है। ये दूसरे वाले पहले बाहर थे, अभी मुझे देख के अंदर झाड़ियों में घुस गए, मुझसे डर रहे हैं। तो ये ब्लैक वाला जो है सबसे ज़्यादा यही डर रहा है। ये देखे ना, ये अंदर चला गया। पहले कुछ बाहर था मेरे आने से, लेकिन अभी ये अंदर चला गया, छुप रहा है, आंखें बंद की हुई हैं। ये सोच रहा है मुझे नहीं देख रहा। ये इसकी पूंछ देखें, थोड़ी सी जो लास्ट एंड में है ना, वाइट है। वीडियो का एंड तक लाजमी देखें, वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये वाला जो डॉग का बच्चा है ना, ये भी नीचे से वाइट है। आप लोगों को भी दिखाता हूँ, सही है, आप लोग देख लें कि वाइट है कि नहीं। तो ये हाँ वाइट है यार। तो मुझे लग रहा है दूसरा भी बाहर आ रहा है, ब्लैक वाला वो आ गया। तो आप लोगों को ये भी दिखाता हूँ, ये नीचे से भी वाइट है और इसका जो थोड़ा सा मुंह है वो भी वाइट है, इसकी पूंछ भी लास्ट में वाइट है। तो अभी आप लोगों को ब्लैक वाला भी दिखाता हूँ। तो ये ब्लैक वाला आ गया, आप लोग इसको भी देख सकते हैं। तो आप लोगों ने अभी नोटिस किया कि इसने अजीब सी आवाज़ निकाली है, अजीब सा साउंड निकाला था ना। तो अभी इसके बच्चों वाला साउंड निकाला है, ये चेक करें। तो अभी ये लाल वाला भी इनके साथ ही आ गया, ब्राउन और ब्लैक वाले के साथ में। तो अभी इसने ना दोबारा से वही साउंड निकाला है जो डॉग काटने के लिए साउंड निकालते हैं ना, पहले काटने से। तो फ्रेंड्स, मेरे ख्याल से इनको जो है भूख भी लगी हुई है। ये देखें, मैंने लकड़ी इनके सामने की, लकड़ी को काटने की कोशिश कर रहे हैं। अभी ये ब्लैक वाला, ये देखें, ये इनसे ख़तरनाक है, बड़ा होकर ये डेंजर बनेगा। ब्लैक वाला ना बहुत ही यानी कि गुस्से वाला है। तो ये साउंड भी यही निकाल रहा है, बीच बीच में जो साउंड आ रहा था ना। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है ख़त्म। सो ओके बाय फ्रेंड्स।